मीशो से मैंने मंगवाई ये वायरल और ट्रेंडिंग केटली, जो दिखने में काफी ज्यादा क्यूट है। ये इलेक्ट्रिक केटली के साथ साथ मुझे यहाँ पे पावर केबल मिल चुका है और यहाँ पे आपको पावर कोड भी मिल जाता है, जिसमें आप इजीली पावर केबल को अटैच कर सकते हो। साइड में आपको रेड कलर का पावर बटन मिल जाता है, यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। और अगर आपको इसमें पानी बॉईल करना हो, चाय, कॉफी, नूडल्स, इंस्टेंट सूप, सब आप इसमें जो है ना इजीली बना सकते हो। ट्रैवलिंग के लिए तो ये काफी ज्यादा केटली जो है यूजफुल है, क्योंकि आप इसे जो है ना फोल्ड करके रख सकते हो। ये आपका ज्यादा स्पेस भी नहीं खाता है। वन टच बटन है, यूज करना बहुत ही इजी है और सबसे बड़ी बात फास्ट हीटिंग है। तो अगर आप भी ये केटली बाय करना चाहते हो तो कमेंट करो लिंक और फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना।